हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल जियाज़ वाईटी चैनल। आज जो रेमेडी मैं आपको बताने वाली हूँ वो बहुत ज़बरदस्त होम रेमेडी है। यकीनन आप इससे पहले ये रेमेडी ना कभी सुनी होगी ना बनाई होगी। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। आप लोगों ने मेरे चैनल को इतनी मोहब्बत दी, आप तमाम व्यूअर्स की बेहद मशहूर हूँ। आगे भी इसी तरह मेरी वीडियोस को देखते रहें। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस लाती रहूँगी। मैंने अपने चैनल पे एक रेमेडी बनाई थी नेचुरल फ्रूट फेस पैक की। आपने उसे देखा, उसे पसंद किया। आप सबका बहुत शुक्रिया। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगी। आज की जो रेमेडी है वो है सर्दी के लिए, मतलब जो जाती हुई सर्दियाँ होती हैं, तो सर्दी का सीज़न ऑफ हो रहा है, सर्दियाँ जा रही हैं। जब सर्दियाँ जाती हैं तो कुछ बीमारियां ऐसी हैं जो हो जाती हैं, जैसे कि नज़ला, खांसी और ज़ुकाम। जो जाती हुई सर्दी में सबको हर घर में हो जाता है, बच्चे बुजुर्ग हर किसी को हो जाती है। जाती हुई सर्दी में नज़ला, ज़ुकाम और खांसी हर घर में होता है। तो इससे किसी तरह से बचा जाए, और अगर ये बीमारी हो गई है नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, तो इसका इलाज किस तरह किया जाए, इस हवाले से मेरी आज की रेमेडी है। ये वीडियो शुरू से आखिर तक आप ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और कमेंट्स करके बताया करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं और रेमेडीज़ कैसी लगती हैं। बहुत ही चंद इंग्रेडिएंट्स के साथ ये रेमेडी तैयार होगी। ज़रूर घर में ट्राई करिएगा, ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट्स करके बताया करें कि आपको मेरी रेसिपीज़ और रेमेडीज़ कैसी लगती हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। होम रेमेडी यहाँ पर आप देख सकते हैं। दो इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं। सबसे पहला मैंने लिया है कलौंजी 1 टीस्पून भरकर। यहाँ पर मैंने 7 से 8 अदर लौंग ली हैं, साबित लौंग। अच्छा, इन चीज़ों का क्या करना है, किस तरह से हमारी होम रेमेडी तैयार होगी, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ मैंने एक बर्तन लिया है। अच्छा, आपको एक बर्तन लेना है इस तरह का खुला। इसमें हम पानी डालेंगे, तकरीबन आधा पैन के करीब। हम इसकी जो है एक स्टीम तैयार करेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त स्टीम तैयार करेंगे इन सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स के साथ। अक्सर लोग जो हैं वो विक्स भी की स्टीम लेते हैं, बट ये हमारी स्टीम विक्स से भी ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ही ज़बरदस्त है। मैं अपने घर में अपनी बेटी के लिए भी यूज़ कर चुकी हूँ और हमेशा करती रहती हूँ इस रेमेडी को। मैं बच्चों को या मुझे भी कभी फ्लू, कफ, ज़ुकाम, नज़ला हो जाता है, फिर मैं मिनटों में तैयार करके इसकी स्टीम बनाती हूँ। आप भी इसी तरह से रेडी करिएगा जैसे आज मैं आपको करके दिखा रही हूँ। ये इसका फ्लेम जो है मैंने ऑन कर दिया है। अब इसके बाद हम इसमें कलौंजी जो होती है, ब्लैक अनियन सीड 1 चम्मच मैंने भर कर लिया है और उसमें डालेंगे। और इसके साथ ही 7 से 8 हम इसमें लौंगे भी डाल देंगे। उसको इतना पकाना है कि इसका जो अर्क है पानी में नज़र आने लगे, अच्छी तरीके से ये पक जाए। इसके बाद हम उसकी स्टीम लेनी है। तकरीबन इसको 10 से 15 मिनट लगेंगे पकने में। अब आप इसको हाई फ्लेम पे अच्छे से इस तरह बॉईल करें कि 2 से 3 दफ़ा अच्छे से बॉईल आ जाए। इसके बाद इसका फ्लेम आपको कम कर देना है। सिर्फ दो इंग्रेडिएंट के साथ बेहतरीन किस्म का स्टीम हमारा रेडी हो जाएगा। और फिर आप उसको रेडी करने के बाद किसी भी टॉवल की मदद से स्टीम ले सकते हैं। आप ये रात के वक्त भी कर सकते हैं स्टीम, सुबह के वक्त भी ले सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस पानी को आप 2 से 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर एक बार आपने स्टीम ली है और आपका पानी ठंडा हो गया है, आप उसको दोबारा गर्म करके स्टीम ले लें और ये पानी एक दिन इस्तेमाल होगा। ये देखिए हमारी स्टीम के पानी को पकते हुए 10 मिनट हो गए हैं। अच्छे तरीके से बॉयल भी आ रहा है। बस 4 से 5 मिनट और पकाने के बाद हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसका कलर भी देखें चेंज हो गया है। स्टीम हमारा रेडी है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। अगर आप अपने छोटे बच्चों को स्टीम कराना है तो खुद अपनी गोदी में बिठाकर थोड़ा दूर से एहतियात के साथ स्टीम करवाएं। टॉवल या मोटी चादर से सर कवर करके इस तरह स्टीम लें। रात में लें तो ज़्यादा फायदेमंद है, दिन में भी ले सकते हैं। रात में की ज़्यादा वर्क करता है। आप मेरी ये स्टीम रेडी करके घर में ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना फ़ायदा पहुंचा। मेरी होम रेमेडी कैसी लगी। आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।